ये कोई कश्मीर नहीं है बल्कि ये दुबई है। कुछ लोग तो बोल रहे हैं ऐसा दुबई में पहली बार हुआ है। बहुत से लोग तो इसे चमत्कार बोल रहे हैं। कुछ लोग तो सोशल मीडिया पर बोल रहे हैं संयुक्त अरब अमीरात में रात भर बारिश और बिजली देखी गई। कुछ वीडियोस के कमेंट्स में लोगों का कहना है कि मंदिर संयुक्त अरब अमीरात के रेगिस्तानों में पानी ले आया। इस मंदिर के निर्माण में लगभग 700 करोड़ का अभी तक खर्च आ गया है। बारिश के चलते मंदिर उद्घाटन समारोह में छोटी मोटी चेंजिंग देखने को मिली।